कानपुर आवश्यक सूचना। कानपुर रात्रि से बारिश हो रही है, साथ ही तेज हवाएं भी चल रही हैं। मौसम विभाग ने भी अलर्ट जारी कर दिया है। लिहाजा नगर सहित ग्रामीण इलाकों गांवों में जो भी कच्चे मकान हैं या जर्जर हैं, उनमें निवास करने वालों को बहुत ही एहतियात बरतने की जरूरत है। आपके आसपास जो भी ऐसे गरीब परिवार हैं जिनकी कच्ची छतें हैं, उनको पनाह दें और जागरूक करें कि बारिश के चलते कच्चे मकान कभी भी ढह सकते हैं, इसीलिए सावधान रहें। प्रशासन द्वारा दी गई जानकारी भी सुने। जनपद कानपुर नगर के सर्किल कर्नलगंज के थाना कर्नलगंज, थाना ग्वालटोली, थाना कोना व क्षेत्र के समस्त वासियों से हमारा निवेदन व आग्रह है कि जिसका भी मकान इस समय जर्जर हालात में हो और ऐसी स्थिति में हो कि वो काफ़ी से काफ़ी पुराना हो और कभी भी छत या दीवार उसकी गिर सकती है या मिट्टी की दीवार हो, तो इस बारिश के मौसम में अपने को और अपने परिवार को सुरक्षित रखने के लिए आप अपना स्थान बदल दें। अपने किसी सुरक्षित स्थान पर आप चले जाएं या अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ अपने परिवार के साथ हो जाएं। जब बारिश का मौसम ठीक हो तो फिर आप अपने पूर्ण जगह पे अपनी आवश्यकता के अनुसार आएँ। जानते हैं कि कानपुर नगर में लगातार 2 दिनों से भारी वर्षा हो रही है और ऐसे में जो भी जीर्ण शीर्ण मकान हैं उनके गिरने की संभावना बनी रहती है। तो हमने जो है सारे थाना मोबाइल से और अपने हमारे सभी प्रभारी निरीक्षक और उप निरीक्षक क्षेत्र में भ्रमणशील हैं और लोगों को जो है इस बात के लिए समझा रहे हैं कि ऐसी जगहों पर ना गुजरें जो कि जीर्ण शीर्ण भवन है, और साथ ही साथ ऐसे भवनों में जो लोग रह रहे हैं उन्हें भी जो है सुरक्षित स्थानों पर जाने के निर्देश दिए जा रहे हैं। कृपया ध्यान दें, एक विशेष सूचना आप सभी लोगों को सूचित किया जाता है कि लगातार